अब हम लोग देखेंगे S3 साउंड कि S3 साउंड हमारा हार्ट में कैसे प्रोड्यूस होता है। ठीक है, ये अभी हम देख रहे थे कि S2 साउंड जो हो रहा था वो आपको पूरा वेंट्रिकल्स का ब्लड है वो एम्प्टी हो गया। ठीक, क्योंकि ये आपका S2 साउंड में हमारा ये हो रहा था कि आपका सेल्यूलर वाल्व ओपन हो रहा था और आर्टरी के थ्रू आपका ब्लड मतलब बाहर जा रहा था। ठीक है, उसके थ्रू जब आर्टरी के द्वारा जब प्रेशर लग रहा था तो यहाँ पे आपका सेल्यूलर वाल्व क्या हो रहा था, क्लोज हो रहा था, तब यहाँ पे आपका S2 साउंड सुनाई दे रहा था। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे जब यहाँ पे पूरा ब्लड आपका आर्टरी, ठीक है, और जब ये बाहर निकाल दिया तो यहाँ पे क्या वेंट्रिकल्स का वाल्व क्या होगा, एम्प्टी होगा, ब्लड बाहर निकल गया ना तो खाली हो जाएगा। जब यहाँ पे आपका वेंट्रिकल्स अगर एम्प्टी हो गया तो यहाँ पे प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज होगा। जब यहाँ पे प्रेशर आपका डिक्रीज होगा तो आपका जो ए भी वाल्व था वो क्या होगा, ओपन होगा। ठीक, ओपन होगा तो जो आपका आर्टरियम में जो ब्लड था, ठीक, वो ब्लड कहाँ आएगा, वेंट्रिकल्स में। ये जब ये आपका ब्लड वेंट्रिकल्स में आ रहा है तो इसका जो वेंट्रिकल वाला बाल पे जब इसका हीट करेगा, जब इस बाल पे जब हीट करेगा, ठीक, वेंट्रिकल से ब्लड आपका तीन कंडीशन में आएगा। ठीक है, एक आएगा रैपिड, स्लो और आर्टियल सिस्टोल। रैपिड में आपका पहले जैसे कि ये आपका क्या है, डैम है, यहाँ पे पानी पूरा भरा हुआ है, इसको जैसे ही खोलते हैं, ठीक है, तो आपका ये पूरा एक बार में जाता है। जैसे कि आप फ्रूटी पी रहे हैं, ठीक, तो स्ट्रॉ आकर घिसते हैं तो पूरा एक बार में पूरा पानी आता है ना, उसी तरह से आपका ये आर्टरियम में जो ब्लड है पहले से भरा हुआ है, तो एक बार में जो ब्लड आएगा पूरा आपका कितना कवर करेगा, 70%। ठीक है, ये आपका 70% यहाँ पे ब्लड आपका कवर किया। ठीक, उसके बाद जब यहाँ पे बहाव कम जाएगा, ठीक, पानी का बहाव कम जाएगा तो उसी टाइम में आर्टरियम में ब्लड जो है उसका स्लो हो जाएगा, तो आपका क्या करेगा, 10%। फिर 10% के बाद जैसे ही आपका जैसे फ्रूटी पीते हैं, एक बार में तीरे पूरा भर गया, ठीक है, दूसरा बार में हल्का स्लो आएगा और उसके बाद में इन्हें पता था पूरा फ्रूटी को निचोड़ देते हैं ना, क्या और निकलेगा। उसी टाइम आपका सिस्टोल जो आपका ये राइट आर्टरियम है, आर्टरियम में आपका सिस्टोलिक कंडीशन नजर आएगा, मतलब कॉन्ट्रैक्शन होगा। ठीक, जब इसका जो आपका 20% जो ब्लड बचा, ठीक, वो धीरे धीरे आएगा। जब ये धीरे धीरे आएगा जो आपका ये वेंट्रिकल्स का बाल्व है, जब इसको हीट करेगा तब आपका कौन सा साउंड सुनाई देगा, S3 साउंड टाप। ठीक है, वेंट्रिकल्स आपका खाली हुआ, उसके बाद वेंट्रिकल्स में प्रेशर डिक्रीज हुआ। ठीक, यहाँ पे प्रेशर आपका कमेगा तो ये भी वाल्व क्या होगा, ओपन होगा। क्यों, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर थोड़ा आपका क्या था, कम था, उससे कारण आपका ये भी वाल्व ओपन हुआ। जब ये भी वाल्व ओपन हुआ तो आर्टरियम से ब्लड वेंट्रिकल्स की तरफ मूव ऑन करेगा। जब वेंट्रिकल्स में ब्लड आएगा तो वेंट्रिकल वाला वाल्व पे आपका क्या ब्लड क्या करेगा, हीट करेगा, हीटिंग करेगा। जब ये ब्लड आपका हीटिंग करेगा वेंट्रिकल वाला वाल्व पे तो यहाँ से एक साउंड प्रोड्यूस होता है जिसको बोलते हैं S3। आपका साउंड टक टक ये आपका प्रोड्यूस होगा। ये बहुत वेरी वेरी माइल्ड साउंड है, एकदम हल्का हल्का सुना देगा। ये आप डायफ्राम का जो स्टेथोस्कोप का जो बेल जो होता है ना, बेल, उससे आपको ये साउंड सुनाई दे सकता है। ठीक है, लेकिन S1 जो आपका S1 साउंड और S2 साउंड तो जो लव और डब था ना, वो आपको स्टेथोस्कोप से वो ये दोनों सुनाई देगा। लेकिन आपका जो S3 साउंड है ना, वो स्टेथोस्कोप के बेल वाला जो पार्ट होता है वो उससे आपको ये साउंड सुनाई देगा। ठीक है, क्योंकि ये बहुत माइल्ड, वेरी वेरी माइल्ड साउंड होता है, एकदम हल्का हल्का ये सुनाई देगा। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट में S4 साउंड।